Hello students, welcome in Mathematical Institute of Study by Professor S.K. Sinha. Good evening students, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे होंगे. So students, today we will start the equation of first order but not of first degree. Okay, so this is new chapter for you. So students, in this chapter we shall consider the differential equation which are of first order but not of first degree. Okay, these equation do not contain differential coefficient higher than dy by dx. It means students, dy by dx, its order is 1. Okay, and when we find its derivative d by dx into dy by dx, then this become d square y by dx square, then this order become 2. But here at this time we will discuss with you the first order but not of first degree. Okay, it means degree may be higher, maybe 2, maybe 3, maybe 4 and to so on. Okay, but equation of the first order, y, matlab 1, dy by dx, first order. And first order ke baad second order kab hoga? When we find its again its derivative with respect to x, then this becomes second derivative d square y by dx square. That is called the second order differential equation. And again derivative with respect to x, then this becomes third order derivative or higher than derivative, higher order derivatives. Okay, but in this chapter we shall consider the differential equation which are of the first order but not of first degree. Okay students, these equations do not contain differential coefficient higher than dy by dx. Means dy by dx ke alawa aur ko isme consider nahi karenge. So yahan pe jo dy by dx hai students, dy by dx be denoted by p. It means dy by dx is equal to p. ye aapne yaad rakhna hai, isko hum dy by dx ko p se denote karke chalenge. So here dy by dx be denoted by p, then the general form of the differential equation of the first order and nth degree is a naught. Yes, अब इसको हमने क्या करना है कि इसको nth डिग्री में कन्वर्ट करना है इस डिफरेंशियल इक्वेशन को. ओके, ए नॉट पी रेस टू पावर एन प्लस ए वन पी रेस टू पावर एन माइनस वन प्लस ए टू पी रेस टू पावर एन माइनस टू प्लस एन टू सो ऑन प्लस यस इन nth डिग्री. हाउ टू कन्वर्ट ए एन माइनस वन पी. ओके, so here plus an, okay, is equal to 0. This is the nth order differential equation, a naught, a1, a2, a3. So here what is a naught, an and so on? Here what is, so where a naught, a1, a2 and an are function of x and y. So students, here what is a naught, a1, a2 and so on, an. So we can write here where a naught, a1, a2 and an are function of x and y. Yeah. Okay, this is the nth order differential equation. And where a naught, a1, a2, an are the function of x and y. So this is the definition of the first order but not of the first order differential equation. Okay, so students, I repeat again,
यहाँ पे हमारे पास केवल फर्स्ट ऑर्डर की डिफरेंशियल इक्वेशन होगी यहाँ पे, ओके तो डी वाई बाई डी एक्स, लेकिन ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, वो डी वाई बाई डी एक्स होल स्क्वेयर क्यूब फोर, ओके। अब जैसे ये फर्स्ट ऑर्डर की है, ओके, इक्वेशन ऑफ द फर्स्ट ऑर्डर अकॉर्डिंग टू चैप्टर, जैसे आपको जैसा नेम वैसा काम, मीन्स फर्स्ट ऑर्डर, आई रिपीट अगेन एंड अगेन, अकॉर्डिंग टू नेम ऑफ द चैप्टर इक्वेशन ऑफ द फर्स्ट ऑर्डर बट नॉट ऑफ फर्स्ट डिग्री, मीन्स इट्स फर्स्ट ऑर्डर, ओके, बट नॉट सेकेंड डिग्री, मीन्स ये हम कंसिडर नहीं करेंगे इसमें सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव, और यू कैन से हायर ऑर्डर पार्शियल, हायर ऑर्डर डेरिवेटिव, ओके। सो ये फर्स्ट डिग्री, बट इस डिग्री में भी डिफर क्यूब थ्री फोर एंड टू सो ऑन, ओके। तो चलिए स्टूडेंट्स, इसके बाद हम इसी के पार्ट हम सबसे पहले करते हैं इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी, ओके। नाउ राइट डाउन प्लीज इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी। तो स्टूडेंट्स, इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी में क्या होगा हमारे पास, कि इसको हमें किसके साथ हमने निकालना है, इसका जो फार्मूला होगा, इट मीन्स इसमें सारे वेरिएबल होंगे हमारे पास पी एक्स और वाई, इंक्लूडिंग दी वेरिएबल ऑफ एक्स एंड वाई, ओके। सो हेयर इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी, तो स्टूडेंट्स इसका बड़ा सिंपल सा फार्मूला है, कि ऐसा है कि इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी, और अभी मैं इसके बाद आपको करवाऊंगा इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई एंड इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स, तो तीनों में क्या डिफरेंस है, कैसे हमने इसको सॉल्व करना है, आप इस लेक्चर में समझेंगे। तो स्टूडेंट, अकॉर्डिंग टू माई कमिटमेंट, आप सभी नोटबुक और पेन लेकर के बैठिए, तो जब आप MIS का लेक्चर देख रहे हैं तो सिर्फ एक माइंड में बात होनी चाहिए कि नहीं नहीं नहीं, पेन और कॉपी इज मस्ट फॉर यू, ओके। तो चलिए स्टूडेंट्स, इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी अभी मैं ये डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ। तो चलिए, अब इसकी पहचान क्या है, इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी की क्या पहचान है, कि इसमें जो हमारे पास ऐसे वेरिएबल होंगे एक्स वाई एंड पी इज इक्वल टू जीरो, आप इसको एक फार्मूला भी मान सकते हैं, आप इसको एक फंक्शन भी मान सकते हैं, ओके। तो चलिए, ये फार्मूला है हमारे पास, ये फंक्शन है, कि इट मींस द कॉम्बिनेशन ऑफ एक्स वाई एंड पी, तो जो फंक्शन हमारे पास होगा, ओके, जो इक्वेशन हमारे पास होगी, तो उसमें किस तरह के वेरिएबल होंगे, द मिक्सिंग ऑफ एक्स वाई एंड पी, ओके। तो चलिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन लेते हैं यहाँ पे, फॉर एग्जांपल, क्वेश्चन फ्रॉम एक्सरसाइज, सॉल्व द डिफरेंशियल इक्वेशन ओके। सो स्टूडेंट्स, इक्वेशन आपके पास है, देखिए डी वाई बाई डी एक्स इट्स होल स्क्वेयर, ओके, नेक्स्ट माइनस फाइव डी वाई बाई डी एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू जीरो, ये इक्वेशन आपके पास गिवन है। तो अकॉर्डिंग टू इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी, तो स्टूडेंट्स जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी आपको इक्वेशन ऑफ द फर्स्ट ऑर्डर बट नॉट ऑफ फर्स्ट डिग्री में, कि जो हमारा डी वाई बाई डी एक्स है, मेरी बात समझना आप अच्छे से, कि जो डी वाई बाई डी एक्स है स्टूडेंट्स, इसको हम क्या कंसिडर करते हैं, सोचिए, थोड़ा सा माइंड पे प्रेशर डालिए, कि क्या कंसिडर करते हैं, ओके। तो चलिए, बिकॉज ऐसे डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू पी एंड टेक दिस इक्वेशन नंबर वन, ओके, बड़ा डीपली समझिए स्टूडेंट्स, आपको दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर यू, और खासतौर पे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए तो ये और भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। बट दिस टॉपिक इज ऑल्सो रिलेटेड टू दी बीएससी स्टूडेंट्स, ओके, बट फॉर इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स इज ऑल्सो बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। तो चलिए, dy by dx is equal to p, substitute in equation number 1, कैसे, p square minus 5p plus 6 is equal to 0, देखिए students, okay, so now what is this factor, 3 2 means, चलिए मैं आपको पूरा factor बना के बता देते हैं इसका, minus 3p, okay, minus 2p plus 6 इज इक्वल टू जीरो, नाउ टेक पी कॉमन, सो हेयर पी माइनस थ्री माइनस टू पी माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो, यस स्टूडेंट्स, पी माइनस टू एंड पी माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो, दिस इज द फैक्टर ऑफ दिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन,
ओके, तो चलिए आफ्टर दिस स्टेप अब क्या करना आपने इक्वेशन सोल्वेबल फॉर पी के लिए। हाँ जी, तो हम इस जो हमारे पास जो फैक्टर आए हैं पी माइनस टू और पी माइनस थ्री, इसको मैंने दो पार्ट्स में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। मीन्स पी माइनस टू ऐसे इज इक्वल टू ज़ीरो और पी माइनस थ्री इज इक्वल टू ज़ीरो। देखिए फ्रेंड्स, हैव यू एनी प्रॉब्लम? नो, ओके। तो चलिए अब मैं, वो हमारी इक्वेशन नंबर वन थी, इसको मैंने ले लिया इक्वेशन नंबर टू, दिस इज योर इक्वेशन नंबर थ्री स्टूडेंट्स। ओके, समझ में आ रहा है ना सभी को? ओके, तो स्टूडेंट्स यही चीज़ है, जब आप MIS के लेक्चर के लिए बैठो ना तैयार, पूरा तैयार होकर के माइंड को पूरा शार्प करके बैठिए, ओके, और फिर देखिए आप क्या मजा आएगा आपको। P माइनस टू इज इक्वल टू जीरो, दिस इज योर इक्वेशन नंबर टू, एंड P माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो, दिस इज इक्वेशन नंबर थ्री। चलिए नाउ व्हाट इज योर P, क्या था? अरे भाई, दिस P, P इज इक्वल टू डी वाई बाय डी एक्स, ये था आपके पास। तो चलिए यहाँ सब्स्टिट्यूट करते हैं डी वाई बाय डी एक्स, तो मैं इसको क्या करता हूँ, दिस इज इक्वल टू टू, ओके, एंड डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू थ्री। चलिए ओके स्टूडेंट्स, नाउ दिस इंप्लाई दैट डी वाई बाय सॉरी डी वाई इज इक्वल टू टू डी एक्स, अब दोनों पार्ट को हम पैरेलल लेके चलेंगे, एंड डी वाई इज इक्वल टू थ्री डी एक्स, इंटीग्रेटिंग ऑन बोथ साइड, है ना, दोनों के लिए मैं यहाँ कंबाइंड लिख देता हूँ, इंटीग्रेशन ऑन बोथ साइड। ओके, तो चलिए यूजिंग द इंटीग्रेशन साइन, इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन, नाउ हेयर लुक एट हेयर, नाउ दिस इक्वेशन, दिस इंटीग्रेशन बिकम y इज इक्वल टू टू एक्स प्लस सी, एंड व्हाट इज इट्स इंटीग्रेशन, y इज इक्वल टू 3x plus c constant, and this implied that y minus 2x minus c is equal to 0, yes, and y minus 3x minus c is equal to 0, yes friends, okay, तो अब इसका complete solution क्या होगा हमारे पास? तो here बस कुछ भी नहीं है क्योंकि हमारे पास एक इक्वेशन क्रिएट हो गई यहाँ पे, तो कैसा होगा देखिए, मैं इसको ऐसे लिखता हूँ y माइनस टू एक्स माइनस सी, ओके, y माइनस थ्री एक्स माइनस सी इज इक्वल टू जीरो, एफ ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू जीरो, एंड विच इज द कंप्लीट इक्वेशन, विच इज योर आंसर। ओके, बिकॉज दिस इज जनरल सोल्यूशन, दिस इज द जनरल सोल्यूशन ऑफ द इक्वेशन नंबर वन। और अगर मैं आपको कहूं कि ये जनरल इक्वेशन है तो सर इसका फार्मूला क्या होता है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, जनरल सोल्यूशन का जो फार्मूला है तो स्टूडेंट्स वो ऐसे है, देखिए जब हम कोई भी ये इंटीग्रेशन फाइंड आउट करेंगे, ओके, इक्वेशन सोल्वेबल फॉर पी, तो हमारा जो सोल्यूशन है वो हम इसको ऐसे कर सकते हैं वाई एक्स एक्स वाई सी ऐसे इज इक्वल टू जीरो, इट मीन्स दिस मे बी वाई एक्स वन वाई वन सी वन, ओके, कोमा ये एफ वन एफ टू एक्स टू वाई टू सी टू इज इक्वल टू जीरो, ओके, दैट इज कॉल्ड द जनरल सॉल्यूशन। ओके, सो दिस इज योर एग्जैक्ट आंसर। तो स्टूडेंट्स हैव यू एनी प्रॉब्लम इन दिस क्वेश्चन? यस, नो प्रॉब्लम। ओके, सो दिस इज द क्वेश्चन फ्रॉम इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी, तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया है, देयर इज नो एनी प्रॉब्लम। तो चलिए स्टूडेंट्स अब हम लेते हैं इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई। ओके, क्वेश्चन फ्रॉम इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई, तो आइए स्टूडेंट्स इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई करते हैं। तो इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई के लिए आपका फार्मूला क्या है? वाई इज इक्वल टू
f of p comma x। इसका मतलब स्टूडेंट्स ये हुआ कि आपके पास जो y है वो किसके इक्वल होगा, द मिक्सिंग ऑफ द वेरिएबल p एंड x। अब स्टूडेंट्स अगर मैं, अब हमारे को ये क्वेश्चन गिवन है कि सॉल्व द डिफरेंशियल इक्वेशन y इज इक्वल टू 2px प्लस p रेज टू पावर 4x स्क्वायर। तो क्या अगर मैं इस इक्वेशन को जो आपको ये इक्वेशन गिवन है इसके साथ कंपेयर करता हूँ, ओके दोनों इक्वेशन को हम देखते हैं, तो क्या जो इक्वेशन नंबर वन है वो इस फॉर्म में नहीं है, y इज एज इट इज एंड दिस इक्वेशन दिस राइट हैंड साइड इज इक्वल टू एफ ओ पी एक्स वाई इन दिस फंक्शन, ओके। तो स्टूडेंट्स इसमें कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है इक्वेशन सोल्वेबल फॉर y और इक्वेशन सोल्वेबल फॉर x में, ओके तो जो इक्वेशन सोल्वेबल फॉर y होगा वो हमारा क्या होगा, y इज इक्वल टू एफ पी एक्स, और जो इक्वेशन सोल्वेबल फॉर x होगा वो होगा ऐसा, देखिए x इज इक्वल टू एफ पी कोमा वाई, ये ऐसा होगा और देर इज नो एनी डिफरेंस, और कोई डिफरेंस नहीं है। तो चलिए इसकी बाद में करेंगे हम इसको, x इज इक्वल टू सोल्वेबल फॉर x को हम बाद में डिस्कस करेंगे, सबसे पहले हम इक्वेशन सोल्वेबल फॉर y से क्वेश्चन लेते हैं, ओके तो चलिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन यहाँ से आपके पास है, तो वो क्या है देखिए, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन नंबर वन विद रिस्पेक्ट टू x, देखिए dy वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू टू पी एक्स डेरिवेटिव वन, ओके प्लस टू एक्स इन टू डी पी बाई डी एक्स, ये कंसेप्ट क्लियर होगा स्टूडेंट्स आपको अच्छे से, कैसे देखिए स्टूडेंट्स हम देखते हैं कई बार कि बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे गलती करते हैं कि जैसे हमने आपको बोला है कि डिफ्रेंशिएटिंग इट्स विद रिस्पेक्ट टू x, तो वो क्या करेंगे डिफ्रेंशिएट कर देंगे ओनली 2p, क्योंकि सर हमें तो ये बताया गया था और 2p x डेरिवेटिव 1 हो गया तो क्या बचा हमारे पास 2p, बट नो स्टूडेंट्स यहाँ पे p भी एक फंक्शन का काम कर रहा है जिसमें आपने p और x में u इन टू वी यूज़ करेंगे, मेरी बात समझ में आ गई ना सभी को, ये बात आप माइंड में बैठा के चलिए कि इन सोल्वेबल फॉर y और सोल्वेबल फॉर x जो भी है कुछ भी होगा तो वहाँ पे हमारा p जो है कांस्टेंट नहीं होगा, p हमारा कांस्टेंट नहीं होगा, तो इसलिए हमने यहाँ पे ये डेरिवेटिव यूज़ किया, तो सेम प्रोसीजर अप्लाई u इंटू वी एट हेयर, तो इट मीन्स दिस इज इक्वल टू 2x p रेज टू पावर 4 प्लस, अब p का निकालते हैं 4x स्क्वेयर पी क्यूब इंटू डी पी बाई डी एक्स, देखिए स्टूडेंट्स अब यहां से देखिए बिकॉज वी नो डैट वी हैव डी वाई बाई डी एक्स किसके इक्वल होता है p, तो चलिए टेक दिस इक्वेशन नंबर टू, चलिए डी वाई बाई डी एक्स कहां पुट करें, सो दिस डी वाई बाई डी एक्स सब्स्टिट्यूट इन इक्वेशन नंबर टू, नाउ p इज इक्वल टू 2p प्लस 2x dp by dx प्लस 2x p रेज टू पावर 4 4x square p क्यूब dp by dx, ये स्टूडेंट्स देखिए, ओके तो अब आपने क्या करना है, दिस लेफ्ट हैंड साइड एंड दिस इज योर राइट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड सब्ट्रैक्ट फ्रॉम राइट हैंड साइड, दिस p सब्ट्रैक्ट फ्रॉम राइट हैंड साइड, यू मीन 2p माइनस p p, सो हियर दिस इंप्लाई दैट p प्लस 2x dp by dx प्लस 2x p रेज टू पावर 4, ओके प्लस 4x स्क्वेयर p क्यूब dp by dx इज इक्वल टू 0, ऐसा हो गया ना ये या नहीं, चलिए ओके नाउ दिस इंप्लाई दैट, देखिए अब इसको क्वेश्चन को और थोड़ा सा शानदार बनाते हैं, इसको और सजाएंगे, इसको थोड़ा सवारेंगे, इसको कैसे कैसे देखिए p प्लस 2x dp by dx ब्रैकेट एंड यहां से देखिए स्टूडेंट्स यहां से क्या कॉमन है आपके पास, सोचिए समझिए कीजिए कि क्या कॉमन है, देखिए 2x p क्यूब है ना, ये
चलिए ओके 2xp क्यूब। इट मीन स्टूडेंट्स यहाँ पे अब आपके पास क्या बचा p प्लस 2x dp बाई dx इज इक्वल टू जीरो। देखिए स्टूडेंट्स वाह वाह, तो यहाँ से ये कॉमन ले लीजिए p प्लस 2x dp बाई dx कॉमन क्या है, दिस इज ए फैक्टर ओके प्लस 2xp क्यूब इज इक्वल टू जीरो। देखिए ओके तो स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या है हमारे पास, अब यहाँ एक बहुत ही समझने वाली चीज़ आ गई आपके पास, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर यू, और ये जो पॉइंट है आपके लिए सभी क्वेश्चन पे एप्लीकेबल होगा। क्या पॉइंट है वो, पहले आप थोड़ा सोचिए क्या होगा बताइए। हाँ जी बताइए स्टूडेंट्स क्या होगा, फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ नोट करने वाली है कि ये जो हमारी फैक्टर है, ये जो फैक्टर है हमारा, इसको हम नेगलेक्ट कर देंगे। अब बात आती है कि सर नेगलेक्ट क्यों करेंगे, क्योंकि स्टूडेंट्स यहाँ पे आपके पास डेरिवेटिव नहीं है विद रिस्पेक्ट टू एक्स इन द फॉर्म ऑफ पी, मीन्स dp बाई dx इज नॉट अवेलेबल हियर। तो स्टूडेंट्स अगर ऐसा क्वेश्चन भी हो जाता ना आपके पास, वो चाहे सोल्वेबल फॉर एक्स है या सोल्वेबल फॉर वाई है, तो हम ऐसी इक्वेशन को नेगलेक्ट कर देंगे और किसे कंसीडर करेंगे, इस इक्वेशन। चलिए पी प्लस 2x dp बाई dx इज इक्वल टू जीरो ओके, ये हमारी यहाँ से ये फिनिश हो गई। चलिए उसके बाद अब क्या है हमारे पास, देखिए 2x dp बाई dx इज इक्वल टू यस माइनस पी ओके, सो हेयर dp बाई पी, ये यहाँ से मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, इज इक्वल टू 1 बाई एक्स dx यूजिंग दिस सेपरेशन ऑफ द वेरिएबल्स। स्टूडेंट्स पी की जो टर्म्स हैं उसको हम लेफ्ट साइड में कर लेंगे और जो एक्स के जो है उसको राइट साइड में, दैट इज कॉल्ड द सेपरेशन ऑफ द वेरिएबल्स, सेपरेट कर देंगे उसको ओके इन द फॉर्म ऑफ पी एंड एक्स। तो चलिए स्टूडेंट्स ये क्या हो गया, अब क्या करेंगे हम, इंटीग्रेशन, इंटीग्रेट ऑन बोथ साइड। नाउ टू इंटीग्रेशन dp बाय पी इज इक्वल टू इंटीग्रेशन 1 बाय एक्स dx। देखिए स्टूडेंट्स दिस इज योर माइनस, ये देखिए ओके पी यहाँ शिफ्ट कर दिया आपने, तो माइनस साइन इज ऑलरेडी हेयर एंड एक्स इन डिनोमेटर इन टू dx। चलिए दिस इंप्लाई डैट 2 log p इज इक्वल टू यस माइनस log x प्लस कॉन्स्टेंट log c। नेक्स्ट नाउ दिस इंप्लाई डैट log p रेस टू पावर 2 एन log m, लोगरिथम यूजिंग लोगरिथम बिकॉज n log m इज इक्वल टू log m रेस टू पावर n। नोट करें स्टेप ओके, इट्स इक्वल टू log c माइनस log x, कैन यू राइट इन दिस फॉर्म log c बाय x और नॉट, यस ये क्या है, बिकॉज log m बाई n इज इक्वल टू log m माइनस log n, ये मेथड या। तो चलिए स्टूडेंट्स अब क्या होगा आपके पास, नाउ सो हैव यू एनी प्रॉब्लम, प्लीज चेक एंड वेरीफाई ओके। तो आफ्टर दिस स्टेप we have this implied that log log cancel on both sides, this is p square is equal to c by x and p is equal to yes root c by x, p is equal to root c by x। तो स्टूडेंट्स अब आपने क्या करना है,
कि इस पी को पुट इन इक्वेशन नंबर वन, पी को आपने क्या करना है, एलिमिनेट कर लेना वहां से। तो चलिए यहां से अब क्या पुट करें, अब हम पी को यहां से हम रिमूव कर देंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, पी इज इक्वल टू रूट सी बाई एक्स पुट इन इक्वेशन नंबर वन। नाउ इक्वेशन नंबर वन बिकम्स वाई इज इक्वल टू टू रूट सी बाई एक्स इन टू एक्स प्लस रूट सी बाई एक्स रेज टू पावर फोर इन टू एक्स स्क्वेयर। देखिए स्टूडेंट्स, दिस इंप्लाई डैट वाई इज इक्वल टू टू रूट सी अपॉन रूट एक्स। ओके, तो क्या हो जाएगा, मैंने स्टूडेंट्स ऐसा किया, देखिए मल्टीप्लाई रूट एक्स एक्स, ओके, प्लस सी बाई एक्स रेज टू पावर वन बाई टू, और ये ऐसा है इन टू एक्स स्क्वेयर। दिस इंप्लाई डैट वाई इज इक्वल टू टू रूट सी इन टू रूट एक्स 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 इन टू रूट एक्स डिवाइड बाई एक्स मल्टीप्लाई एक्स एक्स प्लस टू टू फोर सी बाई एक्स इट्स होल स्क्वेयर इन टू एक्स स्क्वेयर। देखिए स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट स्टेप। ओके स्टूडेंट्स, साथ साथ में आप नोट करते रहें और समझते रहें उसको अच्छे से। ओके, आपको प्रॉब्लम होगी नहीं, किसी भी हालत में प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, और प्रैक्टिस कीजिए बार बार। ओके, बिकॉज यू नो द प्रैक्टिस मेक्स ए मैन परफेक्ट। ओके, वाई इज इक्वल टू, यस, दिस एक्स टू दिस एक्स कैंसल। ओके स्टूडेंट्स, दिस इज योर वाई इज इक्वल टू टू रूट सी इन टू रूट एक्स प्लस सी स्क्वेयर बाय एक्स स्क्वेयर। लुक एट हियर, सी स्क्वेयर बाय एक्स स्क्वेयर इन टू एक्स स्क्वेयर, दिस एक्स स्क्वेयर टू दिस एक्स स्क्वेयर कैंसल। सो दिस इंप्लाई डैट वाई इज इक्वल टू टू रूट सी एक्स प्लस सी स्क्वेयर। देखिए विच इज द कंप्लीट सोल्यूशन, यह आपका कैसा है, विच इज द कंप्लीट सोल्यूशन। हैव यू एनी प्रॉब्लम इन दिस क्वेश्चन? नो, नहीं नहीं सर, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ में आ गया हमें अच्छे से। ओके, तो मैं भी जानता हूँ कि आपको समझ में आ गया, ऐसा नहीं हो सकता कि आपको नहीं समझ में आया होगा। सो दिस इज योर एग्जैक्ट आंसर ऑफ द इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई। तो स्टूडेंट्स, आपको इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी भी समझ में आ गया है और इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई। तो अब स्टार्ट करते हैं अभी हमारा लास्ट टॉपिक, इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स। सो आर यू रेडी फॉर डूइंग द मेथड थ्री, इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स? चलिए आइए करते हैं स्टूडेंट्स, अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स। तो अभी इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर हमने आपके लिए वाई किया था, तो कैसा लगा? तो सर बहुत अच्छा, ऐसा ही है ना, सर समझ में आ गया, नो प्रॉब्लम। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स। तो इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स के लिए मैंने आपको फार्मूला बताया था कि जो हमने इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर वाई किया था, तो उसमें थोड़ा सा चेंज होगा। वो चेंज क्या होगा, देखिए कि जो हमारा फार्मूला होगा वो होगा x इज इक्वल टू एफ वाई पी की फॉर्म में। ओके, तो जो हमारी राइट हैंड साइड होगी उसमें कैसे वेरिएबल गिवन होंगे आपको, द मिक्सिंग ऑफ p एंड y। ओके, एंड दिस शुड बी इक्वल टू x। ओके, तो चलिए अब यहां से एक क्वेश्चन लेते हैं और आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर एक्स में हमने क्या करना है। तो चलिए यहाँ से क्वेश्चन लें, चलिए क्वेश्चन करते हैं यहाँ से। तो क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है केबीसी की तरह, आइए क्वेश्चन नंबर वन फ्रॉम एक्सरसाइज। सो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स आपके लिए, एक्स इज इक्वल टू वाई प्लस पी स्क्वेयर, टेक दिस इक्वेशन नंबर वन, ये क्वेश्चन। ओके, तो देखिए स्टूडेंट्स, अब मैं इस इक्वेशन को, इक्वेशन नंबर वन को, अगर मैं ये जो फंक्शन आपको गिवन है, जो फार्मूला आपको गिवन है, अगर हम इसे मैच करते हैं इसको,
तो क्या इक्वेशन नंबर वन जो डिफरेंशियल इक्वेशन है यहाँ पे फिट बैठती है या नहीं बैठती है, क्योंकि एक्स वाई पी एंड इट्स राइट हैंड साइड इज द मिक्सिंग ऑफ वाई एंड पी। ओके, तो ये तो स्टूडेंट्स ये डिफरेंस हमारा सोल्वेबल फॉर पी, सोल्वेबल फॉर वाई एंड सोल्वेबल फॉर एक्स में, और कोई डिफरेंस नहीं है। सोल्वेबल फॉर वाई होगा तो स्टूडेंट्स वहाँ पे y के इक्वल में होंगे वेरिएबल्स इक्वेशन, और जो हमारा सोल्वेबल फॉर x होगा वो x के इक्वल में हमारा फंक्शन होगा, और कोई डिफरेंस नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर वन, डिफरेंशिएटिंग इक्वेशन नंबर वन विद रिस्पेक्ट टू y, विद रिस्पेक्ट टू y ना, ओके okay. dx by dy is equal to 1 plus 2p, yes. अब यहाँ भी p हमारा जीरो नहीं होगा क्योंकि 2p, p is also a function, 2p into dp by dy, देखिए. This implied that dx upon dy 1 by p 1 plus 2p into dp by dy, dx by dy 1 by p, are you agree from this? Because you know dy by dx is equal to किसके students, क्या consider करते हैं आप dy by dx को, p। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ dx by dy is equal to 1 by p, are you agree? हाँ सर agree हैं, आप कीजिए सर, yes yes we are agree, ओके okay, तो चलिए एग्री हैं तो स्टूडेंट्स आप एग्री ही रहिए, और दिस इम्प्लाई डैट 2p dp by dy इज इक्वल टू ओके 1 by p माइनस 1, देखिए स्टूडेंट्स दिस वन शिफ्ट इन द लेफ्ट हैंड साइड और दिस बिकम 2p dp, सो 1 अपॉन p माइनस 1, सो हियर 2p dp by dy इज इक्वल टू 1 माइनस पी अपॉन पी। चलिए यूजिंग द सेपरेशन ऑफ द वेरिएबल्स सेपरेट कर देंगे, देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे कैसे वेरिएबल को हम क्या कैसे सेपरेट करेंगे यहाँ पे, हम कि पी के जो टर्म्स हैं, पी के जो वेरिएबल हैं उसको एक तरफ कर दो और जो वाई के जो वेरिएबल हैं उसको एक तरफ कर दो, ठीक है ना। कैसे देखिए, हाँ जी कैसे करें स्टूडेंट्स इसको, ओके 2p इंटू पी बाय 1 माइनस पी, देखिए स्टूडेंट्स dp इज इक्वल टू dy, ओके okay, तो चलिए अब इसके साथ अब यहाँ से अब हमारे पास क्या हो जाएगा, देखिए 2p स्क्वेयर बाय 1 माइनस पी डी पी इज इक्वल टू डी वाई, देखिए फ्रेंड्स सो हेयर अब मैं इसको थोड़ा सा अब थोड़ा सा एडिटिंग करते हैं इसमें, क्या करते हैं थोड़ा सा एडिटिंग, क्योंकि हमने इंटीग्रेशन इसका निकालना स्टूडेंट्स तो हमने इस वे में निकालना है कि हमारा जो इंटीग्रेशन है वो डिफिकल्ट ना बने। तो ऐसी कोई टेक्निक है आपके पास कैसे इंटीग्रेशन करें इसका, चलिए अब इसको स्टूडेंट्स मैं ऐसे लिख रहा हूं, देखिए पी स्क्वेयर अपॉन पी माइनस वन, माइनस कॉमन यहां से तो ये मैंने इसको माइनस टू लिख दिया ऐसे, डी पी इज इक्वल टू डी वाई, ओके तो चलिए और थोड़ा सा इसको करते हैं माइनस टू, ओके नाउ पी प्लस वन, ओके प्लस वन अपॉन पी माइनस वन डी पी इज इक्वल टू डी वाई, देखिए फ्रेंड्स आर यू एग्री फ्रॉम दिस, देखिए फ्रेंड्स अगर मैं यहां से पी माइनस वन एलसीएम लेता हूं then you get the same
अगर p माइनस वन हम यहाँ से कॉमन लें, तो मैंने इस पी स्क्वेयर अपॉन p माइनस वन को ऐसा बना दिया, ऐसा लिख दिया हमने इसको, ओके। तो चलिए अब इजी हो गया ना हमारे इंटीग्रेशन, ओके। तो चलिए स्टूडेंट्स कैसे देखो, देखिए अब यहाँ पे कैसे करना हमने अब इसको, ओके। माइनस टू ओके, तो चलिए इट्स इंटीग्रेशन, फाइंड इट्स इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन पी डी पी प्लस इंटीग्रेशन डी पी प्लस इंटीग्रेशन वन अपॉन पी माइनस वन डी पी इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ द डी वाई, ओके। नाउ दिस इंप्लाई दैट माइनस टू, ओके, दिस इज पी स्क्वेयर बाय टू स्टूडेंट्स प्लस पी प्लस लॉग पी माइनस वन इज इक्वल टू वाई, देखिए प्लस कॉन्स्टेंट सी। यहाँ इसमें कर लेते हैं स्टूडेंट्स हम, यहाँ पे जो सी है ये ऐसा कर लेते हैं प्लस कॉन्स्टेंट सी इज इक्वल टू वाई, ओके। सो दिस इंप्लाई दैट c माइनस टू, ये c को हमने पॉजिटिव को पहले ले लिया, c माइनस टू और पी स्क्वेयर बाय टू प्लस पी प्लस लॉग ऑफ पी माइनस वन इज इक्वल टू वाई। इसलिए मैंने c को इधर इसलिए मैंने ऐड नहीं किया ना स्टूडेंट्स यहाँ पे, क्योंकि हम p के रिस्पेक्ट में यहाँ निकाल रहे हैं, तो हमने एक्चुअल में क्या करना है, y हमने फाइंड आउट करना है। जो हमारे पास जो y आएगा स्टूडेंट्स या जो भी है, तो हम इसको सब्सटीट्यूट कर देंगे क्वेश्चन नंबर वन के अंदर, ओके। तो अब देखिए स्टूडेंट्स कैसे हमने इसको फाइंड आउट करना है, कैसे करना है इस क्वेश्चन को। टू मल्टीप्लाई विद दिस ब्रैकेट नाउ सी माइनस पी स्क्वेयर प्लस टू पी प्लस टू लॉग पी माइनस वन इज इक्वल टू वाई, देखिए ओके। तो चलिए आफ्टर दिस स्टेप अब यहां से क्या करें, क्या वैल्यू पुट करें स्टूडेंट्स यहाँ पे, किसकी वैल्यू पुट करें यहाँ पे, देखिए क्या सोल्व करना है हमें यहाँ पे। नाउ हियर सी दिस इज योर वाई, दिस वाई वाई इज इक्वल टू सी माइनस पी स्क्वेयर प्लस टू पी प्लस टू लॉग पी माइनस वन, सब्स्टिट्यूट इन इक्वेशन नंबर वन, यहाँ पुट कर देंगे स्टूडेंट्स इसको y की फॉर्म को। तो चलिए स्टूडेंट जब हम इस इक्वेशन नंबर, ये कोई भी इक्वेशन ले रहे हैं इक्वेशन नंबर स्टार, दिस इक्वेशन नंबर स्टार पुट इन इक्वेशन नंबर वन इंस्टेड ऑफ y बिकॉज दिस इज इक्वल टू y, तो ये कैसा हो जाएगा, x इज इक्वल टू c माइनस p स्क्वेयर, मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, ओपन कर लेते हैं, c माइनस p स्क्वेयर माइनस टू पी माइनस, इसको ऐसे लिख लेते हैं, दिस इज टू लॉग, ये यहाँ से टू एम लॉग एन, ओके। तो चलिए माइनस लॉग ऑफ पी माइनस वन स्क्वेयर, ओके, और क्या है हमारे पास प्लस पी स्क्वेयर। देखिए स्टूडेंट्स आपने क्या किया कि जो इक्वेशन नंबर वन में आपने ये y की जो फॉर्म आई है इसको पुट कर दिया यहाँ इस y की जगह पे, ये चीज़ देखिए स्टूडेंट्स, ये y है और ये आपका ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ये y है, तो इस p स्क्वेयर से ये p स्क्वेयर कैंसिल हो गया स्टूडेंट्स यहाँ पे, तो दिस इंप्लाई दैट x इज इक्वल टू c। अब दोबारा से हम क्या कर लेते हैं, माइनस को कॉमन ले लेते हैं इसको एग्जैक्ट आंसर निकालने के लिए इसका, तो ये होगा देखिए फ्रेंड्स टू पी प्लस लॉग p माइनस वन इट्स होल स्क्वेयर, ओके, ब्रैकेट क्लोज, x, विच इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन, विच इज द कंप्लीट सॉल्यूशन ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन नंबर वन। सो हैव यू एनी प्रॉब्लम्स फ्रेंड्स, तो ये था आपका इक्वेशन सॉल्वेबल फॉर पी,
इक्वेशन सोल्वेबल फॉर वाई एंड इक्वेशन सोल्वेबल फॉर एक्स. तो आपने स्टूडेंट्स ऐसे निकालना है. सो आई रिपीट अगेन ऑफ थ्री मेथड इक्वेशन सोल्वेबल फॉर पी. तो वहाँ पे आपके पास कैसे फंक्शन होंगे स्टूडेंट्स, एफ ऑफ एक्स कोमा पी कोमा क्यू. तो वहाँ पे स्टूडेंट्स आपके पास मिक्सिंग वेरिएबल होंगे, ठीक है ना. और उसी तरह से आपने डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स विद रिस्पेक्ट टू वाई. ओके, और इक्वेशन सोल्वेबल फॉर वाई में आपके पास क्या होगा, वाई इज इक्वल टू एफ पी कोमा एक्स. और इक्वेशन सोल्वेबल फॉर एक्स के लिए क्या सोल्यूशन है, एफ पी कोमा वाई. ये स्टूडेंट्स हमने किया है आज लेक्चर में. तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने लेक्चर को बहुत ध्यान से सुना और हर एक कंसेप्ट को आपने बड़ा ईजिली समझा उसको. तो आज का लेक्चर आपको स्टूडेंट्स कैसा लगा, आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए. ओके स्टूडेंट्स, तो इसके बाद भी अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखिए कि सर आई हैव प्रॉब्लम्स एंड प्लीज़ सॉल्व माई प्रॉब्लम इमीडिएटली. तो स्टूडेंट्स हम आपकी प्रॉब्लम जरूर सॉर्ट आउट करेंगे. ओके, तो इसी के साथ स्टूडेंट्स थैंक यू वेरी मच एंड ऑल द बेस्ट.